8 बजट 0 रुपीज एंड ड्रॉ करने के लिए सिर्फ पत्तियां। तो आज मैं अपने गांव आया हूँ एंड ड्रॉ करने के लिए कुछ भी नहीं लाया, लेकिन एक आर्टिस्ट को आर्ट करने से कोई नहीं रोक सकता। मुझे दिखे बहुत सारे पेड़ एंड जमीन पर बिखरी रही है मिट्टी। पहले लग रहा था कि कुछ नहीं बन पाएगा, लेकिन जब इन पत्तियों को एक स्ट्रक्चर में जोड़ना शुरू किया तो मिट्टी पर एक अलग ही मैजिक होने लगा। बाय द वे गाइस, अगर आपको शाउट आउट चाहिए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि कल मैं टॉप 3 सब्सक्राइबर्स को शाउट आउट दूंगा। एंड अगर आप पहले सब्सक्राइब करोगे तो हो सकता है उसमें आपका भी नाम हो। वैसे हर एक पत्ती को बड़े ध्यान से रखते हुए हम कुछ यहाँ तक पहुँचे। पंजे, चोंच और आंख बनाने के लिए मैंने यूज करा है सूखी पत्ती का, जिससे ये तीनों चीजें थोड़ी डिफरेंट दिखें। एंड गाइस, आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन, आप किस गांव से हो कमेंट में जरूर बताना। क्या पता हम दोनों आसपास ही हों। वैसे थोड़ी सी मेहनत के साथ ये रहा हमारा फाइनल रिजल्ट।